इंडिया का एक ऐसा झरना जहां पानी नीचे गिरने के बजाय उल्टा ऊपर बहता है। महाराष्ट्र का नाने घाट वाटरफॉल ऐसा झरना है जिसने साइंटिस्ट्स के दिमाग का दही कर दिया, लेकिन इसका राज नहीं जान पाए। इस झरने में जब पानी गिरता है तो हवा का तेज प्रेशर इसे उल्टा ऊपर धकेल देती है, जिससे ऐसा लगता है कि पानी ग्रेविटी यानी न्यूटन चच्चा के खिलाफ बह रहा है। कुछ लोग इसे कुदरत का करिश्मा मानते हैं तो कुछ कहते हैं कि यहाँ ग्रेविटी काम नहीं करती। तो कभी महाराष्ट्र जाना तो इसे देखना मत भूलना, बहुत मस्त नजारा देखने को मिलता है। और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब रुकने नहीं चाहिए।